चलिए उठाओ ढक्कन। माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। अरे अभी चावल में तो मिलाओ, सेट हो जाएगा। घुमाओगे तो सेटिंग में आएगा ना। नहीं मिलाना, आधे काट लो। पूरे नहीं मिलाना, आधे काटो। आधे घंटे का रह गया बस हर चीज। नहीं नहीं, 1.5 घंटा बता रहे हैं। 1.5 घंटा कलर तो आया। ओह बस यासिर भाई और नहीं काटना। ओए ओए ओए। हाँ आधे ही काट रहे हैं। हाँ बस सही है, अब इसमें से देना शुरू करो। तो वहाँ कहाँ जाना है? चलो निकालो, बिस्मिल्लाह करो। बिस्मिल्लाह। वहाँ क्यों वापसी जा रहे हो? नहीं जाना है क्या? घर नहीं जाओगे अभी? भाई मलिर छोड़ दो ना यार, मलिर नदी। इसको तो हम मुच्छड़ के बाद छोड़ के आ रहे हैं। सही है, थोड़ा ठंडा हो जाएगा वरना गर्म देगा। हेलो हेलो। यार कड़ाकी की धूप आई। चलो भाई, वो तीनों हो जाएंगे, तीनों हो जाएंगे। बस हम लोग खाना खा भाई रहे मेरे को एक प्लेट में दे दियो भाई, मैं सिंगल हैं, 2 हूँ। बजे बैंक से उतर जाएंगे। मैं सिंगल हूँ, मेरे को प्लेट में दे दियो। खाना खा छोड़ दो। अब खाना खा रहे हैं, बहुत भूख लग रही है। वो बन रहा था ना। माशाल्लाह भाई बिरयानी चौकत लग रही है। अब चखेंगे तो पता चलेगा। बस अभी ठीक है, सब ठीक है। झींगे डाल दो बस। ठीक है।